हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर शाह अदनान और आप सभी का स्वागत है मेरे अपने यूट्यूब चैनल हील नेचुरली विद डॉक्टर अदनान में। दोस्तों, इससे पहले हमने बहुत सारी बीमारियों के बारे में बात की और आप लोगों का बहुत अच्छा रिस्पांस भी आया। इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी यूनानी दवा के बारे में बताऊंगा जो हम सबके घर में है। हम उसे मसाले के तौर पर इस्तेमाल भी करते हैं, लेकिन उसके फायदे हमें नहीं पता। हमें ये नहीं पता कि वो कैसे इस्तेमाल की जानी चाहिए, किस तरह से उसका इस्तेमाल होना चाहिए और वो किस तरह से हमें फायदा पहुंचा सकती है। वो दवा दोस्तों जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो है काली मिर्च। इससे पहले मैं आपको एक बात ये बताना चाहूंगा कि जब यहाँ पे मुगलिया दौर आया तो मुगलों के जो हकीम होते थे तो उन्होंने बादशाहों की बीमारियों को दूर करने के लिए या फिर के बादशाहों को बीमारी ना हो उस तरह से इन चीजों को लाए, जैसे काली मिर्च की जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, मसालों के तौर पर इन्हें वो उनके खानों में डालने लगे। उनके जो सब्जियां थी उसके अंदर डालने लगे और बहुत सारी ऐसी चीजें हैं। मैं सिर्फ काली मिर्च की बात बता रहा हूँ क्योंकि उससे पहले अगर आप देखें जो सिविलाइजेशंस थी, और यूरोप में तो आज तक भी लोग उबला हुआ खाना खाते हैं। इंडिया के अंदर अगर देखा जाए तो दूध घी मक्खन का बहुत ज्यादा जोर था और ये मसाले इतने ज्यादा इस्तेमाल में प्रचलित नहीं थे। उगते तो थे लेकिन एक्सपोर्ट हो जाते थे, यहाँ इस्तेमाल नहीं होते थे। लेकिन फिर जब मुगलिया दौर आया और उनके फिर जो शाही हकीम होते थे तो उन्होंने इस तरह के खाने बादशाहों के लिए बनवाने शुरू किए जिसमें ये सब मसाले बतौर दवा डालते थे कि इनसे जायका भी आ जाए और ये दवा का भी काम कर लें। अगर बीमारी है तो उसे दूर कर दें और बीमारी नहीं है तो बीमारी को ना आने दें। इन्हीं में से एक मसाला जो कि यूनानी दवा है वो है काली मिर्च। काली मिर्च बेहद ही फायदेमंद है, बहुत फायदेमंद है। आप हैरान हो जाएंगे इसके फायदे जानकर और फिर ये देखेंगे कि अगर हम काली मिर्च का सेवन प्रॉपर करने लगे तो काली मिर्च कितने ज्यादा फायदेमंद हो सकती है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बात हम कर रहे हैं काली मिर्च की। काली मिर्च, इसको कहते हैं मिर्च सियाह, या यूनानी में इसका एक और नाम भी है फिलफिल सियाह। फिल फिल सियाह। और अगर इसका हम बोटेनिकल नाम देखें तो यह पाइपर निग्रम। दोस्तों, काली मिर्च आप सभी जानते होंगे कि क्या है। छोटे छोटे ये काले रंग के दाने टाइप होते हैं जो कि आप देखें तो मसाले के तौर पर खानों में डाली जाती है। लेकिन इसका जो और तरह से इस्तेमाल है वो भी आप कर सकते हैं और मैं आपको बताऊंगा कि इसका सबसे बड़ा जो इसका फायदा है, ये नंबर 1 कासिर रिया, मतलब गैस को निकालने वाली, और नंबर 2 हाजिम यानी हजम करने वाली। अब ये दो फायदे तो सब जानते हैं। हम जो खानों के अंदर ये डालते हैं आमतौर से इन दो फायदों के लिए डालते हैं कि खाना खाने के बाद जो उसमें और मसाले इस तरह के थे जो गैस बना सकते हैं, तो काली मिर्च के डालने से गैस नहीं बनेगी, और अगर बनेगी तो अटकने की नहीं, बहुत जल्दी निकल जाएगी। और दूसरा ये हाजिम है, डाइजेशन में मदद करेगा, बहुत जल्दी डाइजेस्ट कराएगा। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताऊं कि इसका बहुत बड़ा इफेक्ट है नजले और खांसी पर। नजला और खांसी में मैं अभी बताऊंगा आपको कैसे इस्तेमाल इसे करवा सकते हैं। नजला और खांसी अगर किसी को हो रही है और वो इसका पाउडर बनाकर इस्तेमाल करना शुरू कर दे, बहुत फायदेमंद है। और चौथा इसका जो फायदा है दोस्तों, जो एक बहुत बड़ा फायदा है, वो है जोड़ों के दर्द में, क्योंकि ये बलगम को निकालती है। यूनानी पैथी की एक बहुत बड़ी बात यह है कि 4 तरह की खिल्ते होती हैं, दम, बलगम, सफरा, सौदा। और जो काली मिर्च है ये मुखर्रिज बलगम है, ये बलगम को निकालेगी। जितनी भी बीमारियां बलगम की वजह से हैं, चाहे वो नजला है, खांसी है या जोड़ों का दर्द है, तो ये काली मिर्च बलगम को निकाल कर उनमें सब में आराम पहुंचाएगी, जोड़ों का दर्द दूर करेगी। और नंबर 5, ये इंक्रीज सेक्सुअल पावर, ये मुकव्वी बाह भी है, यानी ये सेक्सुअल पावर को बढ़ाती है। हम लोगों को नहीं मालूम कि इसका इस्तेमाल कैसे किया जाता है, इस वजह से हम इससे फायदा उठाने से कासिर हैं। दोस्तों, अगर बात की जाए तो इसका जो मिजाज होता है वो गर्म खुश्क होता है। जो यूनानी जानते हैं उनको इस बात का मतलब पता है, एक आम व्यूवर को इसका मतलब नहीं पता। और ये तीसरे दर्जे में गर्म और खुश्क है। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसकी जो खुराक है, आप इसे 3
इसकी जो खुराक है कितनी खाई जा सकती है, तो अप टू 3 ग्राम्स इन ए डे। एक दिन में आप 3 ग्राम भी खा सकते हैं। 3 ग्राम लेकिन बहुत होती है। आप मेरी सलाह के मुताबिक 1 ग्राम से ज्यादा कभी ना खाएं। 500 mg दोपहर को और 500 mg शाम को। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूं कि इसको हम इन सब बीमारियों में कैसे इस्तेमाल करें, कैसे हम इसका फायदा उठा सकते हैं। उससे पहले मैं चंद बातें और बताना चाहूंगा कि ये जो है ना काली मिर्च, इसके अंदर और क्या क्या फायदे हैं। देखिए, इसका सबसे बड़ा बात तो ये एंटीऑक्सीडेंट है। एंटीऑक्सीडेंट आप जानते ही हैं क्या होता है, कि जो हमारी बढ़ती हुई उम्र को रोकते हैं और बॉडी के अंदर कैंसर ना बने और इस तरह की क्रॉनिक बीमारियां ना हो, उनको जो चीजें दूर करती हैं। एंटीऑक्सीडेंट अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज है, लेकिन आप ये समझ लीजिए कि बढ़ती उम्र को रोकने वाली दवाइयां या खाने, उन्हें एंटीऑक्सीडेंट कहते हैं। ये एंटीस्पाज्मोडिक है, अगर पेट में मरोड़ है तो उसे भी ये दूर करेगी। एंटीपायरेटिक है, ये बॉडी का टेम्परेचर भी मेंटेन रखती है। एफ्रोडियासिक है, वही जो मैंने आपको बताया, सेक्सुअल पावर को बढ़ाती है। और डायूरेटिक है, ये पेशाब भी लाती है। तो ये इसके, और ये एंटीबैक्टीरियल इफेक्ट्स भी रखती है। ये भी इसके कुछ फायदे खास हैं। अब देखिए इसे इस्तेमाल कैसे कराना है दोस्तों। सबसे पहले तो ये जो आपकी सब्जी बनती है, आप उसमें साबुत काली मिर्च डाल देते हैं, और फिर क्या होता है, जब सब्जी सर्व की जाती है तो उसे हटा देते हैं, उसे नहीं खाते। लेकिन उसमें भी है कि काली मिर्च का जो असर है, क्योंकि वो बनता है पानी में, पकती है उसी सब्जी के, और वो उसके अंदर चला जाता है, तो सब्जी के अंदर उसका असर आ जाता है, लेकिन ये बहुत ही हल्का असर है। अगर आपको प्रॉब्लम है, गैस ज्यादा बनती है, या आप जो है डाइजेशन सही से नहीं हो पाता, तो आप उसमें डायरेक्ट क्या करिएगा, जो लाल मिर्च डालते हैं, लाल मिर्च की जगह अपनी सब्जियों के अंदर आप काली मिर्च का पाउडर डालना शुरू करिए। काली मिर्च मंगवाइए और उसका पाउडर बना के रख दीजिए। कहाँ लिखा हुआ है कि खाने के अंदर लाल मिर्ची डलेगी, सब्जी के अंदर लाल मिर्ची डलेगी? आप उसे डिस्कार्ड करके आप उसमें काली मिर्च का पाउडर इस्तेमाल करना शुरू कर दीजिए। लेकिन अगर किसी को टेस्ट का मसला है, काली मिर्च के पाउडर का टेस्ट अच्छा नहीं आता, वैसे मुझे तो पर्सनली बहुत पसंद है, लेकिन अगर किसी को इसका मसला है, तो उसके लिए उसे क्या करना चाहिए कि काली मिर्च का पाउडर बना के रख ले, और जो सलाद है सलाद पर छिड़क ले। अगर अंडा खाते हैं तो अंडे के ऊपर से छिड़क ले काली मिर्च का पाउडर। ये बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत मजेदार होता है, और बहुत ही फायदा देता है। अगर आपको गैस बन रही है तो काली मिर्च के पाउडर का इस्तेमाल करिएगा। अगर डाइजेशन वीक है, देर से डाइजेशन होता है, डाइजेशन नहीं होता है, या भूख नहीं लगती, तो भी आप काली मिर्च के पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। तीसरा है नजला खांसी। छोटे बच्चों को खास तौर से अगर नजला खांसी हो रही, तो हम क्या करते हैं, सीधा डॉक्टरों के पास ले जाते हैं और उनको जो है कड़वी कड़वी दवाइयां पिलवाते हैं। लेकिन दोस्तों, मैं ये बताना चाहता हूँ, काली मिर्च के पाउडर बनाकर, 2 चुटकी काली मिर्च का पाउडर 2 बादाम की गिरी और मुनक्के के साथ आप उसको सुबह दोपहर शाम खिलवा दीजिए, और सर्दी से बचाइए, बदलते हुए मौसम से बचाइए। बच्चों की खांसी नजले में ये बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है। 3 चीजें मैं बता रहा हूँ, 2 चुटकी काली मिर्च का पाउडर, ये चुटकी में जितना आता है, उसके अलावा 2 बादाम और 2 मुनक्के, ये सुबह दोपहर शाम 3 टाइम खिलवा दीजिए। 3 दिन में बच्चे को खांसी और नजले से आराम आ जाएगा। अगर किसी को जोड़ों का दर्द है, किसी को अर्थराइटिस है, ऑस्टियोआर्थराइटिस है, रूमेटाइड अर्थराइटिस है, किसी भी तरह की अर्थराइटिस है, कितनी अच्छी बात है कि आप इसके पाउडर बना के रख लीजिए, और उस पाउडर को या तो खाने में डाल के इस्तेमाल करवाइए, या सलाद पर डालकर इस्तेमाल करवाइए, अंडे पर छिड़क कर इस्तेमाल करवाइए। और अगर कुछ भी नहीं कर पा रहे, इसी तरह नहीं कर पा रहे, किसी भी तरह पूरे दिन में 1 ग्राम तोल कर वो पाउडर आपके शरीर के अंदर जाएगा, तो मैं ये कहता हूं कि जोड़ों के दर्द में हैरत अंगेज तरीके से आपको आराम आना शुरू हो जाएगा। और आखिर में ये, हालांकि अगर किसी को सेक्सुअल पावर की वीकनेस है, तो उसके लिए ये सिर्फ काफी नहीं होगी, इसके लिए और भी दवाइयां चाहिए होंगी। लेकिन मैं ये बताना चाहता हूं कि अगर आप ये काम करेंगे और काली मिर्च का सेवन ढंग से करेंगे, उसका पाउडर बनाकर उसका सेवन करेंगे, और कम से कम 1 ग्राम आप इसका डेली सेवन करेंगे, तो आप ये भी देखेंगे कि आपकी सेक्सुअल पावर बढ़ जाएगी और सेक्सुअल टाइम भी बढ़ जाएगा। दोस्तों, मैंने सोचा क्योंकि ये सभी की किचन में काली मिर्च होती है और हम लोगों को नहीं पता इसे कैसे इस्तेमाल करना चाहिए, हम लोगों को नहीं पता इसके क्या क्या फायदे हैं, तो मैं आपके सामने चंद फायदे मैंने इसके बताए। हालांकि जो यूनानी की किताबें हैं उसमें इससे भी ज्यादा इसके फायदे लिखे हुए हैं, लेकिन मैंने आपको मोटे मोटे 5 फायदे बताए, और मैं ये चाहता हूं कि इसे कोई भी आदमी अपनी डाइट में काली मिर्च को जरूर शामिल कर ले। दोस्तों, जो लाल मिर्च होती है उसका कोई भी फायदा नहीं है। लाल मिर्च अपने आप में कोई फायदा नहीं पहुंचाती, लेकिन क्योंकि वो सस्ती होती है और सालन में, हमें खाने में, सब्जी में
तीखा जायका चाहिए होता है, इसलिए हम सस्ती चीज को प्रिफर करते हैं। और क्योंकि ये चली आ रही, बस इसीलिए चली आ रही। लेकिन अब क्योंकि लोग हेल्थ कॉन्शियस होते जा रहे हैं, लोगों के पास पैसा भी बढ़ता जा रहा, तो मेरा अपना मानना यह है कि आप ऐसी चीजें इस्तेमाल करें जो आपकी बॉडी के लिए फायदेमंद हो, जो ना सिर्फ मसालों का और दवाइयों का काम करें, बल्कि जो कि मसालों का काम करें, बल्कि जो कि दवाइयों का भी काम करें। और ऐसी ही एक कड़ी है हमारे किचन के अंदर, ये काली मिर्च। तो काली मिर्च का इस्तेमाल आप जरूर करिएगा और ये काली मिर्च से होने वाले 5 फायदों को लाभ जरूर उठाइएगा। बाकी आप इस बारे में क्या सोचते हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आप चाहते हैं कि मैं इसी तरह की यूनानी पैथी से रिलेटेड वीडियोस आप सबके सामने बनाता रहूं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर भी कर लीजिए। दोस्तों 85% जो इस चैनल के व्यूअर्स हैं वो उन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आपसे रिक्वेस्ट है अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखी तो इसे सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। बाय।